नमस्कार। इस बार के चुनाव में सभी लोग जान चुरा के वोट दे रहे, तो हम भी सोचे थे क्यों न जान चुरा के वोट हम भी दे। आप ऐसा मत कीजिए। क्यों न करेंगे मोदी जी, सभी लोग जान चुरा के वोट दे रहे, तो हम क्यों न देंगे। दादागिरी मत कर। अच्छा ये दादागिरी, तो हम करेंगे दादागिरी। अब क्या कर लीजिएगा। अरे साला छोटका, मोदी जी को परेशान करेगा रे साला, पता नहीं रे, घर में घुस के गोली मार देंगे, बता रहे भागता कि नहीं।